सपोर्टिंग का मतलब जैसे चार्जिंग जैक लगाते हो तो चार्जिंग जैक में जो ऐसे बगल में जो लगे होते हैं ना, तो वो पॉइंट भी काउंट होते हैं, बट वो किसमें है, ग्राउंड में आते हैं, सपोर्टिंग के लिए होते हैं, वो मजबूती बनी रहती है। ऐसे तुम लोग बहुत से आईसियां निकालोगे तो आईसी में बहुत से बॉल ऐसे होते हैं सिर्फ सपोर्टिंग के लिए होते हैं, एलसी नॉट कनेक्टेड होते हैं, कोई मतलब ही नहीं है, बना दिए गए कि इन केस फ्यूचर में अगर कभी यूज किया जाए तो आप उनको यूज कर सकते हैं। आप मदरबोर्ड लिए हैं ना, कल बांटे थे, देखिए उसमें कई जगह ऐसा होगी आईसी वहां पे लगी ही नहीं होगी, कंपनी सी लग के नहीं आई, देखो पहले बोर्ड में ध्यान से देखिए,